दोस्तों हम लोगों ने लकड़ियों के मदद से बहुत सारे आर्ट बनते हुए देखे होंगे, लेकिन आज हम लोग स्पेशल लकड़ी के मदद से एक पंछी को बनाने वाले हैं, जिसके फाइनल लुक को देखने के बाद लिटरली गाइस आपको भी मजा आ जाएगा। लेकिन उससे पहले अगर आप भी गर्मियों के मौसम में पंछियों को पानी पिलाना और खाना खिलाना पसंद करते हो तो इस शॉट को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर से जाना और कमेंट्स में बैटरी परसेंटेज जरूर से बताना। तो फाइनली देखते ही देखते स्पेशल लकड़ी के मदद से कितना कमाल का पंछी बनके तैयार हो चुका है और ये तो देखने में कितना कमाल का लग रहा है। वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक करके जरूर से जाना।